हाय एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल स्टाइल विद पैशन। मैं हूं आपकी स्वाति एंड आज मैं प्रस्तुत कर रही हूं रिव्यू एक ऐसे ऑयल का जिसकी हम सबको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। मेरे को तो कुछ ज़्यादा ही सख्त ज़रूरत है, क्योंकि जो मैं काम करती हूँ या मेरे जैसे लोग जो भी काम करते हैं, जैसे यूट्यूब चलाते हैं, घर को चलाते हैं एंड मैनी मोर थिंग्स, एंड बहुत सारा टाइम जो है लैपटॉप में घुसे रहते हैं या फोन्स में घुसे रहते हैं। फोन्स में जो है इंस्टाग्राम को अपडेट करने में एंड लैपटॉप में जो है यूट्यूब रिलेटेड वीडियो डालने में। सो इन सब में क्या होता है, आपका दिमाग जो है उस पर एकाग्रित हो जाता है। तब क्या होता है, सरदर्द वाली प्रॉब्लम आ जाती है। एंड सरदर्द जब नॉर्मल हो तो चलता है, लेकिन जब वो माइग्रेन तक पहुंच जाता है ना, तो आप एक दिन काम कर पाते हो एंड दूसरे दिन काम नहीं कर पाते हो। एंड इसीलिए आज मैं आपको एक ऐसे ऑयल के बारे में बताने वाली हूँ जो आपकी माइग्रेन की प्रॉब्लम को दूर करता है एंड आपकी बाल्डनेस को दूर करता है, आपके हेयर फॉल को दूर करता है, आपके अगर बॉडी में पेन्स है उसको दूर करता है। एंड अगर आपको कॉफ की प्रॉब्लम है, जुकाम खांसी बहुत ज्यादा आती रहती है, उसकी प्रॉब्लम है, तो उन सब प्रॉब्लम्स को ये ठीक कर देता है। एंड एज जैसे जैसे बढ़ती रहती है तो ये जो अपने घुटने हैं वो तो जवाब दे जाते हैं। इट्स नन अदर देन नेचर श्योर का कलौंजी ऑयल। कलौंजी ऑयल बोलते ही सबसे पहला दिमाग में ये थोड़ा आता है दैट इट इज फॉर हेयर। इट इज फॉर हेयर बट इट हैज एक्स्ट्रा क्वालिटीज टू, कि ये जो भी मैंने प्रॉब्लम्स बताई है वो सारी वो ठीक करता है। आप अगर आपके पास बहुत ज़्यादा टाइम है तो आप DIY बना लेना। अगर टाइम नहीं है, सिंपली सस्ते में आता है एंड आप कई महीनों तक इसको यूज़ कर सकते हैं एंड अपनी सारी प्रॉब्लम्स को छूमंतर कर सकते हैं, क्योंकि ये एकदम प्योर है। एंड इसके रिव्यू मैं कंप्लीटली अभी आपको दे देती हूँ एक बारी, एंड इसका चप्पा चप्पा जो भी है इसके आजू बाजू वो सारा कुछ आपको दिखा देती हूँ। अगर आप परचेज करना चाहते हैं तो आपको कोई डाउट नहीं रहना चाहिए कि वेदर यू हैव टू इन्वेस्ट इन दिस और नॉट। सो अगर आपका एक पैसा भी खर्च हो रहा है वो सही जगह पे होना चाहिए। तो चलिए रिव्यू देखते हैं। तो ये रहा नेचर श्योर का कलौंजी ऑयल, ब्लैक सीड ऑयल बोलते हैं जिसको। एंड कलौंजी हेयर के लिए काफ़ी अच्छी होती है एंड इसमें जो क्वांटिटी आई है वो पूरी टोटल 100 ml की है। एंड देखिए इसके ऊपर क्लियरली लिखा हुआ है दैट इट इज़ क्लिनिकली एंड डर्मेटोलॉजिकली टेस्टेड, यानी कि आप इसको बेझिझक होके यूज़ कर सकते हैं। आपकी जो भी प्रॉब्लम्स है वो सारी सॉर्ट हो जाएगी। अगर आपको थोड़ा और डिटेल में चाहिए कि इसमें क्या क्या प्रॉब्लम सॉल्व होती है, तो जैसे कि यहाँ पे लिखा हुआ है प्रिवेंट्स हेयर लॉस एंड ट्रीट बाल्डनेस, यूजफुल इन डायबिटीज़ एंड हाइपरटेंशन, यूजफुल फॉर माइग्रेन एंड हेडेक, हेल्प्स इन प्रिवेंटिंग स्किन डिसीज़, एक्ट एज पेन रिलीवर। ये सारी जो प्रॉब्लम्स है वो ट्रीट करेगा ये नेचर श्योर का कलौंजी ब्लैक सीड ऑयल। सो रही बात इसके कॉस्ट की एंड इसकी शेल्फ लाइफ की, तो वो भी देख लेते हैं। इसका MRP यहाँ देख रहे हैं जैसे कि आप 309 रुपीज़ है एंड मैन्युफैक्चरिंग डेट है अगस्त 2017, बेस्ट बिफोर 36 मंथ्स फ्रॉम मैन्युफैक्चरिंग डेट, यानी कि आप इसको 2020 तक आराम से यूज़ कर सकते हैं। सो अगर हम कलौंजी ऑयल के यूजेस देखना चाहते हैं तो हम इस डब्बे की इस साइड आ सकते हैं जहाँ पे ये दावा करता है इट इज़ 100% प्योर कलौंजी ऑयल एंड ब्लैक सीड ऑयल। सो इससे आपको क्या क्या फ़ायदे होते हैं वो सारा यहाँ पे लिखा हुआ है एंड आप इसको एक बार पॉज करके ज़रूर पढ़ सकते हैं। एंड मैं सिर्फ ये पोर्शन आप लोग के लिए पढ़ देती हूँ जो आपको ज़रूर सोचने पे मजबूर करेगा कि आपको कलौंजी यूज़ करनी चाहिए या नहीं। तो यहाँ पे जैसे कि लिखा है कलौंजी ऑयल इज़ यूज एज अ होम रेमेडीज़ फॉर मैनी हेल्थ प्रॉब्लम्स लाइक blood sugar, blood pressure, body weight, skin related problems, pimples, acne, asthma, memory increase, allergies and hair loss, joint pain, weight management, cough and cold। So ये सारी जो प्रॉब्लम्स है फ्रीक्वेंटली आती जाती रहती हैं, तो आप अगर अपने लाइफस्टाइल में कलौंजी ऑयल को लेके आ जाएंगे तो आपकी लाइफ में से ये जो भी समस्याएं हैं वो सारी गायब हो जाएगी। तो इसकी आउटर पैकेजिंग तो आपने देख ली है, इनर पैकेजिंग में आपको दिखा देती हूँ। बॉटल बहुत ही क्यूट है, बहुत ही क्लासी लुक वाली है। ये देखो क्या बढ़िया लग रही है बॉटल, है ना। एंड आप अंदर ये जो ऑयल है उसका टेक्सचर भी देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा थिक नहीं है। मैं थोड़ा सा आपको अप्लाई करके दिखाती हूँ। ये देखिए मैंने यहाँ पे डाला है अभी एंड इसकी स्मेल सेम कलौंजी वाली आती है एंड कलौंजी और जो अजवाइन है उनकी स्मेल बहुत सिमिलर रहती है। सो अगर आपको कोई स्किन एलर्जी भी हो रही है, जैसे उसके पीछे लिखा हुआ है, आप इसको भी अप्लाई करके छोड़ सकते हैं। जो भी एलर्जी है वो सब ठीक हो जाएगी। एंड अगर आपके पास मॉइस्चराइज़र भी नहीं है तब भी आप इसको लगा सकते हैं, बिकॉज इट विल ऑल्सो मॉइस्चराइज योर स्किन, क्योंकि जो एलर्जी को ठीक कर सकता है वो आपकी बॉडी की ड्राइनेस को तो ईजिली ठीक कर सकता है।
एंड सी द डिफरेंस ऑन हैंड्स। जहाँ पे मैंने लगा रखा है वो बहुत ही मॉइस्चराइज दिख रही है स्किन, एंड जहाँ पे नहीं लगाया है मैंने कलौंजी ऑयल वहाँ पे ड्राइनेस सी नज़र आ रही है। सो आई होप अब आपको इस नेचर श्योर कलौंजी ऑयल, ब्लैक सीड ऑयल के बारे में कोई भी डाउट्स नहीं रहे होंगे। सो बहुत लोग जो है DIY भी करते हैं कलौंजी ऑयल का। अगर आपके पास टाइम है यू कैन डेफिनेटली गो फॉर DIY, लेकिन अगर आपके पास टाइम नहीं है लेकिन फिर भी आप उसकी पूरी क्वालिटीज़ को अपने अंदर लेना चाहते हैं तो आप इस नेचर श्योर के कलौंजी ऑयल को परचेज़ कर सकते हैं। लिंक सारे मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, एंड आजकल हर ऑनलाइन स्टोर में अवेलेबल है जैसे कि अमेज़ॉन, फ्लिपकार्ट एट्सेट्रा। तो इट्स वेरी ईजी, आप बस एक क्लिक कीजिए आप उस प्रोडक्ट के पास पहुंच जाएंगे। सो था कि नहीं रिव्यू एकदम प्योर, एकदम जेन्यून, एंड ये सारी प्रॉब्लम्स को डेफिनेटली ठीक करता है। एंड मैं हमेशा बोलती हूँ व्हेनेवर आई शो एनी काइंड ऑफ प्रोडक्ट, एंड कुछ भी एक दिन में मैजिक नहीं होता है, चाहे वो हेयर ऑयल हो चाहे फूड हो। अगर आपको बोलते हैं लोग कि हेल्दी खाना है तो आप एक दिन खा के बाकी सारा दिन जंक फूड खाओगे तो वो एक दिन हेल्दी का भी कोई फ़ायदा नहीं होगा। सो जो भी आप करते हो उसमें कंसिस्टेंसी होना ज़रूरी है, तभी वो आपकी बॉडी पे इफेक्ट दिखाती है, इनर या आउटर दोनों जगह से। सो आई होप आप मेरा पॉइंट समझ चुके हैं। लिंक्स मैंने जैसे बताया डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। एंड कलौंजी ऑयल के क्योंकि बहुत सारे फ़ायदे हैं, यू कैन यूज़ इट इन सेवरल आइटम्स। सो एक लेके ट्राई कीजिए, एंड उसके बाद यूज़ करने के बाद मुझे रिजल्ट पक्का बताइएगा। इंस्टाग्राम पे आके पक्का बताइएगा। इंस्टाग्राम का ID है स्टाइल विद पैशन 2017। सो आई होप ये वीडियो आपको यूज़फुल, हेल्पफुल रहा होगा। तो अगर रहा है तो प्लीज़ एक लाइक चिपका दीजिए, एक शेयर कर दीजिए, एंड सब्सक्राइब अगर अभी तक नहीं किया है वो भी कर लीजिए। हमेशा सब्सक्राइब इसलिए बोलती हूँ क्योंकि बहुत सारे लोग कमेंट में आके बोलते मैं आपका चैनल रोज देखती हूँ लेकिन सब्सक्राइब नहीं किया है। ये कौन सा लॉजिक है भैया? अगर देखते ही हो तो सब्सक्राइब कर लो, नोटिफिकेशन हर वीडियो की आती रहेगी। तो पसंद करते हो तो इतनी कंजूसी क्यों? फ्री तो है सब्सक्रिप्शन, सब कुछ फ्री है, लाइक भी फ्री है, शेयर भी फ्री है, सब्सक्रिप्शन भी फ्री है। तो तीनों कर दीजिए। मैं मिलती हूँ अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।